तो गाइस सबसे पहले ये साउंड इफेक्ट सुनो। गाइस मुझे कमेंट आता है कि बिना कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से यूज करें और कहाँ से डाउनलोड करें। तो गाइस बहुत ही सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। गाइस ऐसे साउंड यूज करने के लिए मैं आपको बताता हूँ। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। गाइस आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर जाना है और कोई भी गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गाइस वहाँ पर सर्च करना है माई माई इंस्टेंट। गाइस इसको सर्च करना है और सबसे फर्स्ट नंबर पर जो वेबसाइट आएगी माई इंस्टेंट करके उस पर प्रेस करना है। और गाइस आपके सामने बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। गाइस मैं आपको सुना कर दिखाता हूँ। चलिए देखते हैं। गाइस मैंने इस पर क्लिक किया, इस साउंड पर देखिए। गाइस ये देखिए ये साउंड है। गाइस अगर आपको इन साउंड्स को डाउनलोड करना है तो आपको इनके नीचे जो भी साउंड आपको डाउनलोड करना है तो उस पर क्लिक कर Hey, bro, you देना got है a phone आपको। call. जैसे ये वाला डाउनलोड करना है सेकंड नंबर पर, तो मैंने इस पर क्लिक किया और गाइस इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। गाइस मैंने स्क्रॉल किया और एक डाउनलोड MP3 का ऑप्शन देखने को मिला। गाइस मैंने इस पर प्रेस किया और मेरा डाउनलोड हो चुका है। गाइस मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ओपन कर दिया। गाइस ये देखिए मेरा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। गाइस अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के पास लाते